यूट्यूब फैमिली, आप सब कैसे हो? ठीक है होंगे दोस्तों। तो मेरा चैनल में स्वागत है आप सबके दोस्तों। तो आज खाने वाला क्या रेसिपी लेके आए हैं दोस्तों, देख लीजिए। इधर लाल वाला चटनी है दोस्तों, आई मोमोज है, 17 मोमोज है दोस्तों। खाते हैं कि नहीं? आइए 4 गो बर्गर है दोस्तों। आइए स्प्राइट, तो स्प्राइट ही में रख दिए कि किस लिए दोस्तों कि बड़का बोतल में आया था। तो लड़कन बहुत थी बदमाशी करता है दोस्तों, सब डर डर के पी लेता है ना, इसीलिए वो ज़्यादा पीने की चीज़ नहीं है, लेकिन के हर्जा कर लेता है जल्दबाजी। तो इसीलिए एकरा में एक बोतल रख दिए हैं दोस्तों। तो देख लीजिए ये स्प्राइट है। तो चले दोस्तों शुरू करते हैं दोस्तों। अभी लगी सब्सक्राइबर नहीं किए हैं तो सब्सक्राइबर कर दीजिएगा फटाफट, वीडियो के लाइक करके शेयर कर दीजिएगा दोस्तों। खूब सारा प्यार दीजिएगा, सपोर्ट कीजिएगा वीडियो के दोस्तों। दोस्तों इतना खर्चा होता है दोस्तों, मेरा सब्सक्राइबर भाई कोई नहीं बढ़िया से लाइक करते हैं और सब्सक्राइबर नहीं बढ़ाते हैं दोस्तों। सब्सक्राइबर बढ़ा दीजिएगा, व्यू का पैसा लगता है दोस्तों, सब्सक्राइबर के ज़रा खर्चा होता है दोस्तों। ज़रा सब्सक्राइबर बढ़ा दीजिएगा, व्यू बढ़िया से अथी करिएगा दोस्तों, व्यू अथी वीडियो के शेयर करिएगा दोस्तों। तो चलो दोस्तों स्टार्ट करते हैं, वीडियो पर बना रहिएगा। ये देखिए स्प्राइट है, जम गया है दोस्तों। दोस्तों तो चाउमीन नहीं भरे हैं दोस्तों, खीरा मिलवे नहीं किया,
तो इसीलिए खीरा नहीं है, खाली टमाटर और प्याज और आलू के टिकरी बना के बर्गर में दिए हैं दोस्तों। और चाउमीन नहीं मंगाए हैं, किस लिए कि वही पर अंडा उंडा बनाता है ना, और सावन के महीना है दोस्तों, इसीलिए बर्गर में हम दुकान वाला चाउमीन नहीं लाए हैं। और मैगी है दोस्तों, तब मैगी हम बनाते हुए हम देखे थे यूट्यूब पर, तो इसीलिए मन नहीं भरता था दोस्तों। हम बता नहीं सकते हैं कि किसी क्या चीज़ का बनता है, मगर हम देख लिए दोस्तों ना, तो हम जब हमको जहीमा से मैगी हमको मन नहीं भरता है दोस्तों, तो इसीलिए सादा हम बर्गर बनाए हैं। एरा में खाली टिकरी बनाए हैं, प्याज टमाटर, बस। हाथ कट गया है दोस्तों, खाने में नहीं बन रहा है। बॉल बढ़ता है जो लाइट है दोस्तों, जो बड़ी पतंगी उड़ता है।
अब नहीं खा सकते हैं दोस्तों, के गो 5 गो मोमोज छूट गया है और 2 गो बर्गर छूट गया है दोस्तों। 4 गो में 4 गो बर्गर में 2 गो खाए हैं और 2 गो छूट गया दोस्तों। और 17 गो मोमो में 5 गो छूटा है दोस्तों। अब बाकी 12-13 गो लेके खा ही गए होंगे। 17 गो में 5 गो छूटा है, अब नहीं खाएंगे दोस्तों। तो आज का वीडियो कैसा लगा होगा दोस्तों? उम्मीद करते हैं कि ठीक है लगा होगा। अब इतना बाद में खा लेंगे दोस्तों, सुबह में खा लेंगे। और आज का वीडियो कैसे लगा होगा दोस्तों? उम्मीद करते हैं कि ठीक है लगा होगा। तो वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइबर बढ़ा दीजिएगा और कमेंट लगी नहीं भूलिएगा दोस्तों, कमेंट जरूर कीजिएगा। खूब वीडियो को प्यार दीजिएगा, सपोर्ट कीजिएगा। अब मिलते हैं अगला वीडियो में दोस्तों, तब तक बाय दोस्तों।